एक कार में फैमिली जा रही थी। ट्रैफिक पुलिस ने कार को रुकवाया। इंस्पेक्टर बोला, आज सुरक्षा दिवस है और आप सीट बेल्ट पहनकर गाड़ी चला रहे हैं, इसलिए आपको 5,000 रुपये इनाम मिलता है। बताइए इन रुपयों का आप क्या करेंगे? लड़का बोला, वो जी मैं सबसे पहले तो इन पैसों से अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवाऊंगा। इतने में मम्मी जी कहती हैं, ओ जी ये तो पागल है, शराब पीकर कुछ भी बकता है। इतने में कार में पिछली सीट पर सो रहे पापा जी जाग गए और पुलिस को देखकर बोले, ले मैनू ते पहले ही पता सी, लेकिन उसे जानने से पहले कल आपको रास्ते में पैसे मिलेंगे अगर आप 3 सेकंड में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे। 3, 2, 1, go! कि चोरी की घड़ी में हम लोग ज्यादा दूर नहीं जा पाएंगे। इंस्पेक्टर इतना सुनते ही वहीं बेहोश हो गया।